बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल चाल हैं आपके वीवर्स। आज मैं आपके लिए एक नई बच्चों के हिसाब से सर्दी के हिसाब से रेमेडी लेके आई हूँ। तो आज मैं खाने की रेसिपी नहीं बना रही, तो मैं आज आपको खांसी के हवाले से, नज़ले ज़ुकाम के हवाले से दो रेमेडी बताऊँगी। एक कहवा है और दूसरा जो है ये लहसुन की रेमेडी है। ये मेरी बेटी को बहुत शदीद खांसी थी, 2 दिन से लगातार उसको आराम नहीं आ रहा था डॉक्टरों की दवाइयाँ दे दे के। तो फिर ये मेरी अम्मी ने मुझे टोटका बताया। ये इतना अच्छा टोटका है कि इसके इस्तेमाल से अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मेरी बेटी को खांसी का आराम आया है। तो इसलिए ये मैं आपके लिए लेके आई हूँ कि छोटे बच्चे हैं, अमूमन जो है खांसी रहती है, दवाई देने से भी, ठंडा पानी वगैरह पीते हैं, उनको आराम नहीं आता। इससे ये रेमेडी लेने से तो इंशाल्लाह बच्चों को 100% गारंटी के साथ कह रही हूँ कि बच्चों को खांसी का बिल्कुल ख़त्मा हो जाएगा। और ये मैंने आजमाई है, इसलिए आपके लिए लेके आई हूँ रेमेडी। तो और एक कहवे की रेमेडी है, तो वो भी नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए। चलें व्यूअर्स, तो फिर स्टार्ट करते हैं। मैं बताती हूँ इसको क्या करना है। इसको हमने चूल्हे पे रखना है। चूल्हे पे रख के तब तक हमने इसको चूल्हे पे रखना है कि ये बिल्कुल जल जाए। ये जब जल जाएगा उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगी कि हमने इसको क्या करना है, इसमें क्या चीज़ शामिल करनी है। देखें व्यूअर्स, हमने यहाँ पे चूल्हा जो है जला लिया है। अब ये देखें, इस पे हमने इस तरीके से हमने जो है लहसुन रखना है। और ये आप ना समझिएगा कि भाई एक दिन में चटाने से बच्चे को तो खांसी ख़त्म हो जाएगी। 3 दिन लगातार आपने देना है और ये कोशिश करिएगा कोई दवाई आपने साथ नहीं लेनी। तो इंशाल्लाह फाका होगा। तो ये आजमा के देखिएगा। तो इसके इस्तेमाल से ये होगा कि बिल्कुल बच्चे को 6 महीने, जो जिसको पुरानी से पुरानी खांसी है, तो गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि जिसको बहुत पुरानी भी खांसी है, जो बहुत खांसी अजीब सी होती है, आराम नहीं आता, तो ये उससे इंशाल्लाह रुक जाएगी। तो चलें, ये जब तक जो है बिल्कुल मतलब जल जाता है, उसके बाद फिर मैं आपको इसका बनाने का तरीका बताऊँगी। अभी हम जो है नई रेमेडी की तरफ आते हैं। जो है कहवा बनाना है हमने। जी व्यूअर्स, अभी हम लहसुन हमारा मतलब वो पक रहा है, अभी तक नहीं पका। ये दूसरी रेमेडी है, कहवा बनाना बता रही हूँ। उसके लिए जो चीज़ें दरकार है आप देख लें। ये 2 से 3 अदद मैंने पीसों में काट लिए। ये अदरक है और एक जवा जो है ये लहसुन का है। 1 अदद नींबू है। एक बादियान का फूल है। ये थोड़े से देख लें, बिल्कुल 3 हिस्सों में छोटी सी जो है थोड़ी सी जायफल है। एक बड़ी इलायची है और 2 अदद लौंग हैं, 2 दालचीनी हैं और 5 अदद काली मिर्चें हैं और ये थोड़ी सी अजवाइन है। तो वीवर इसमें हम जो है एक जो है छोटी इलायची भी शामिल करेंगे। सिर्फ 1 अदद हमने छोटी इलायची शामिल की है। तो वीवर सब बनाना स्टार्ट करते हैं। फिर अपने सॉस पैन रख दिया है। अब हम इसमें पानी शामिल कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, ये बड़ा कप हमने 1 नापा है। इसका मतलब हम पानी में जैसे बॉयल आता है, देखिए थोड़ा थोड़ा पानी में बॉयल आ रहा है। फ्लेम हम थोड़ा सा तेज़ कर देंगे कि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो इसमें हम जो ये सारी चीज़ें शामिल कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन हम इसको इतना पकाएंगे कि ये बिल्कुल हाफ़ रह जाए, पानी आधा कप रह जाए। तो लीमू जो है हम इसमें दरमियान में शामिल करेंगे। तो चीनी आप चाहे तो शामिल कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है। तो वीवर इससे भी जो है बच्चों का नज़ला, खांसी, बंद नाक जो होता है, तो ये अमूमन रात को ज़रूर आप, सर्दियाँ अब स्टार्ट हो चुकी हैं, आपको पता है सर्दियाँ जो है सिंध में तो काफ़ी देर से आती हैं, लेकिन ये है कि फिर भी थोड़ी बहुत बच्चों के हिसाब से थोड़ी सी सर्दी पड़ चुकी है। तो आप ये जो है रेमेडी ज़रूर, मतलब दवाइयों से बचने के लिए ये घर के जो नुस्खे होते हैं, ये आप ज़रूर मतलब इस्तेमाल किया करें, बच्चों को इस्तेमाल करवाया करें बना के। इससे जो होता है कि बच्चों को फ़ौरन आराम आ जाता है और इसका साइड इफ़ेक्ट भी कोई नहीं है। तो देखिए, अब इसमें बॉयल आ रहा है, हम फ्लेम को थोड़ा हल्का कर देंगे। तो ये जब पक जाती, थोड़ा सा पानी इसका कम हो जाता है, तो फिर मैं आपको दोबारा बताती हूँ। फिर सब हम अपनी कहवा को देख रहे हैं। ये देखें कितना प्यारा इसका कलर आ गया, ये देखें। तो अब हम इसमें ये नींबू शामिल करेंगे। ये मैंने इसका अर्क निकाल लिया था नींबू का, वीवर देखें
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अभी हम तकरीबन इसको 5 मिनट तक और पकाएंगे, फिर उसके बाद फ्लेम बंद कर देंगे। तो अभी जो है व्यूअर्स हमारी जो रेमेडी तैयार हो रही है लहसुन वाली, खांसी वाली, उसमें थोड़ा टाइम है। फिर मैं आपको बताती हूँ कि ये किस तरह बनानी, क्या करनी है। और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कहवा की। तो व्यूअर्स अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं। देखते हैं हमारी कहवा। देखें माशाल्लाह माशाल्लाह इतना अच्छा कलर आया और खुशबू इतनी अच्छी आ रही है। तो अब इसको हम कप में डाल रहे हैं। तो व्यूअर्स ये देखें हमने पूरा ये भर के कप जो है पानी का शामिल किया था। ये मेरा बड़ा कप है। तो अब ये देखें ये पक पक के हाफ़ रह गया है। कितना देखें कम रह गया। और कलर देखें इसका माशाल्लाह कितना अच्छा है। व्यूअर्स ये ज़रूर अपने बच्चों को सर्दियों में कहवा बना के दें। सर्दी से, खांसी से, नज़ले ज़ुकाम से बचने के लिए ये बहुत अच्छा जो है कहवा है। तो चलिए अब हमारा कहवा तो बन चुका है। अब हम जो है लहसुन की तरफ जाते हैं। ये देखें व्यूअर्स आप ये ना बोलें कि आप ही जो है ऐसे ही बोल रही थी कि इस तरह जो है, ये देखें ये सही का मैं जो है इसको मतलब पका रही हूँ कि ये बिल्कुल पक जाए। ये देखें ये बिल्कुल जल गया है। अब मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ इसको ठंडा करके। फिर इसमें हमने शहद शामिल करना है। ये देखें ये मैंने सलबट्टे में डाल दिया है। और सलबट्टे को कोशिश करिएगा कि अच्छी तरह धो के खुश्क करके। ये देखें बिल्कुल हमारा जो है ये पाउडर बनेगा बिल्कुल। चलिए मैं अच्छी तरह पीस के फिर आपको बताती हूँ। ये मैं इसमें देखें कि मैंने अच्छी तरह जो है मैंने इसको पीस लिया है। ये देखें पाउडर की फॉर्म में आ चुका है। इसमें मैंने खालिस शहद शामिल किया है तकरीबन 2 चम्मच। आप इसको स्टोर भी करके फ्रिज में रख सकते हैं। अगर ना भी रखें तो ये ख़राब नहीं होगा, इसको जेला वगैरह नहीं लगेगा। इसको अच्छी तरह मिक्स करना है अच्छी तरह। देखें व्यूअर्स ये इस तरह की फॉर्म में आ चुका है। आपने मतलब बिल्कुल छोटे बच्चे जैसे जो 1-2-3 दिन के या 6 माह के 3 माह के बच्चे हैं उनके लिए तो बिल्कुल चौथाई हिस्सा देना है। बड़े और जो 1 साल से 3 साल तक के 5 साल के बच्चे हैं उनको आपने बिल्कुल इतना हाफ़ चम्मच, थोड़ा सा ये देखें इतना आपने देना है। बड़े थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं। और ये कहवा भी देख लें व्यूअर्स कितनी अच्छी हमारी बन चुकी है। ये दोनों रेमेडी सर्दी के हवाले से हैं व्यूअर्स। मुझे उम्मीद है कि और रेसिपी की तरह से ये वाली भी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। एक तरह से रेसिपी कह लें। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वाली रेमेडी जो है खांसी, गला, ज़ुकाम, नज़ले की, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। सर्दी के हवाले से आप ज़रूर जो है अपने बच्चों को बना के दीजिएगा। और मुझे लाइक कर दें, शेयर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल के बटन को दबाना ना भूलिएगा ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और व्यूअर्स इंशाल्लाह मैं आपके लिए, अब सर्दियां स्टार्ट हो रही हैं आहिस्ता आहिस्ता, तो मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी रेसिपी भी लेके आया करूँगी और अच्छे से अच्छी टिप भी लेके आया करूँगी टोटके, जिससे जो है सर्दी से बचा जा सके। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दोबारा नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मिलते हैं।